بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وعدد كلماته. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. نستغفر الله ربنا من كل ذنب ونتوب إليه. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا منه صلى الله تعالى عليه وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أصبحنا على فطرة الإسلام، أصبحنا على كلمة الإخلاص، أصبحنا على دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أصبحنا على ملة أبينا إبراهيم حنيفة وما كان من المشركين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبا ولا ولدا ولم يكن له كفوا احدا. ونشهد ان سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الاولين والاخرين، خاتم الانبياء والمرسلين، قائد الغرد المهجرين، سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه واتباعه اجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اما بعد، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واشرفنا في ذمته وتحت جبائه واجعلنا من رفقائه واوردنا حوضه واسقنا بكاسه ورزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين ويا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد افضل صلواتك واشرف صلواتك بعدد المخلوقات وامتداد كلماتك وزينة عرشك من السماواتك من الارض من ما بينهما. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزله المقدم عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. مدرسان محترم، ہمارا جو پہلے تذکرہ چل رہا تھا، مذاکرہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت، اس سے پہلے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرات صحابہ کو ہجرت کا حکم فرما چکے تھے، اور حضرات صحابہ نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت شروع فرما دی تھی. آپ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم کا انتظار تھا. چنانچہ کفار مکہ نے میٹنگ کی، مشورہ کیا، اور اس ظالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ قتل کا منصوبہ بنایا. بس اسی رات آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہوا ہے. وہ تمام باتیں پہلے آ چکی ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم انہیں کے درمیان میں سے سورہ یاسین شریف کی ابتدائی آیات پڑھتے ہوئے نکل گئے، اور مٹھی کے اندر ایک مٹھی لی اور ان کے منہ ان کے سروں پر ڈال دی. اللہ نے سب کو اندھا کر دیا، کسی کو کچھ نظر نہیں آیا، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم اللہ کی حفاظت میں انہیں کے درمیان سے نکل کر سیدھے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے. پہلے سے مشورہ ہو چکا تھا، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار تھے. چنانچہ پہنچنے کے بعد یہ دونوں حضرات روانہ ہوئے ہیں، اور روانگی کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے مکہ مکرمہ کی طرف چہرہ فرمایا، بیت اللہ شریف کی طرف.
और जो बात इरशाद फरमाए थे वो जहन में होंगे आपके। जाते जाते इरशाद फरमाए मक्के मुकरमा को देखते हुए बड़ी हसरत भरी निगाह भर कर, वल्लाह इन्नक ला खैर अर्दिल्लाह व अहब अर्दिल्लाह व अहब इला व अहब अर्दिन इल्लाह व लौला इन्न उखरिजतु मिनका मिनकी मा खरजतु। अल्लाह की कसम तो अल्लाह की ज़मीनों में सबसे बेहतर ज़मीन है और सबसे ज़्यादा अल्लाह सुभान व तआला के नज़दीक महबूब है। अगर मुझे इस सरजमीन से तुझसे निकाला न जाता तो मैं न निकलता। एक और रिवायत के अंदर ये अल्फाज है, मा अतियबु का मिन बलदिन व अहब्बु का इलैया व लौला अन्न क़ौमी अखरजूनी मा सकंतु ग़ैरका। तो कितना पाकीज़ा शहर है और कितना महबूब मुझको ये शहर है, अगर मेरे कौम मुझको यहाँ से न निकालती तो मैं इस मक्का मुकर्रमा के अलावा किसी और जगह सुकूनत इख्तियार न करता, मैं किसी और जगह जाकर न रहता। लेकिन हालात पेश आ रहे हैं और यहाँ से बस अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह के हुक्म से निकलना हो रहा है। चुनांचे आप साथ तशरीफ़ ले गए, सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला साथ है, वो कभी आगे चलते हैं कभी पीछे चलते हैं बेचैन बेकरार। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला ने उनकी बेकरारी देख कर फरमाया, क्या बात है अबू बकर कभी पीछे कभी आगे? फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डर है मुझे कि कहीं पीछे तो कोई हमारा ताकुब कर रहा हो और खुदा न खाता कोई पीछे से आ जाए, तो मैं पीछे रहता हूँ ताकि आए तो मैं पहले उससे मुकाबला करूँ, और कोई आगे बैठा हो हमारे इंतज़ार के अंदर तो मैं आगे रहता हूँ, कोई इतफाक़ आगे से बुरी नीयत से आ जाए तो मैं उसका मुकाबला करूँ, ये मेरा मकसद आगे पीछे बेचैनी और बेकरारी की तरह चलने का है। खैर चलते चलते गारे से और पहुँचे, वहाँ पहुँचने के बाद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तशरीफ़ रखिए बाहर, मैं अंदर जाकर उसको साफ़ कर लूँ और अच्छी तरह क्लीन साफ़ हो जाए, फिर मैं आपको बुलाता हूँ। चुनांचे सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ ले गए और जाकर साफ़ किया। बस यही वो हदीस है और यही वो रात है जिसके बारे में सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया करते थे कि मैं सिद्दीक़ अकबर की एक रात और सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के एक दिन के बदले में अपनी पूरी ज़िंदगी की इबादत देने के लिए क़ुरबान करने के लिए तैयार हूँ। पूछा गया रात कौन सी, तो फरमाया ये हिजरत वाली रात, और ख़ुद ही बयान फरमा रहे हैं, अम्मा लैलतुहु फलैलतुन सारा मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी ये वो रात है कि जिसमें आप सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के साथ सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चले, हत्ता कि ये दोनों हजरात ग़ार तक पहुँच गए। फ़लमन तहया इलैहि क़ाला वल्लाह ला तदखुलू हत्ता अदखुल क़ब्ल लगा, आप अंदर तशरीफ़ न ले जाइए यहाँ तक कि मैं आपसे पहले अंदर जाता हूँ। फ़ैनकान फ़ी शय असाबनी दून दालिका, अब ग़ार है, ग़ार के अंदर रात और ख़ासकर रातों को जानवर रहते हैं, तो अगर वहाँ कोई जानवर हो कोई जहरीला, अगर खुदा न खास्ता उसके ज़रिए कोई तकलीफ़ पहुँचने वाली हो तो मुझे पहुँच जाए, ये मुझे पसंद है। चुनांचे आप दाखिल हुए, फ़ल फ़सहु व वजद फ़ी जानब सुकून फशक इदार हो वसदहा भी, आप अंदर तशरीफ़ ले गए और फिर भी साफ़ करने के बाद कुछ आपको सुराख नज़र आए, होल नज़र आए, तो आप यानी सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने इदार को फाड़ा और फाड़ फाड़ कर कपड़ों से उन सुराखों को बंद किया ताकि अंदर से कोई जहरीला जानवर निकल ना आए। लेकिन फिर भी बकिया मिन्हा इस्नान, दो सुराख और दो होल बाकी रह गए। फाल का महमा रिजले ही, तो वहाँ अपने दोनों पैरों को रख दिया ताकि अगर अंदर से कोई निकले तो मेरा पैर आड़ हो जाए। फिर आप सल्लल्लाहु ताला वसल्लम से इरशाद फरमाया कि अब तशरीफ़ लाइए। सुम्मा क़ाला ले रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदखुल, चुनांचे फ़दख़ल रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु बैठे ही बैठे और दोनों पैरों से उन दो सुराखों को बंद कर रखा था। वह वज़ा रासहु फ़ी हजरिही व नामा, दाखिल होने के बाद सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु के रान मुबारक के ऊपर अपना सर रख कर आराम फरमा हो गए, सो गए। फलदगा अबू बकर फ़ी रिजलिही मिन अल-जुहर, हुआ वही जिसका अंदेशा था, दो सुराखों में से एक सुराख के अंदर से एक सांप निकला और उस सांप ने सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को डसा।
क्योंकि शिद्दत होती है, आप जानते हैं सांप के डकने से तकलीफ पहुंचती है, लेकिन जरा भी हरकत नहीं की, वलम तहरक मखाफत अय्यन तबीहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरकत नहीं फरमाए, बर्दाश्त किया इस खौफ से कि मेरे हरकत करने से मेरे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कहीं बेदार ना हो जाए। बर्दाश्त करते रहे करते रहे, चूँकि अंदर उसका तकलीफ़ हो रही थी। फसकतत दुमुहु अला वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदना अबू सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के आँख मुबारक से आंसू निकल आए और वो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर गिरे। जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर आंसू गिरे, फ़क़ाला मालक या अबू बकर, पूछा कि अबू बकर क्या हुआ? क़ाला लुज़िग़तु, तो फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझको डसा गया है। फ़दा का अभी उम्मी, मेरे माँ बाप आप पर क़ुरबान हो। फ़तफ़ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़हब मा यजिदु, चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब दहन निकाला और जहाँ वो तकलीफ़ थी अपना थूक मुबारक लुआब दहन वहाँ लगा दिया। चुनांचे इसकी बरकत से जो आपको शिद्दत और तकलीफ़ हो रही थी, तुम मंतक़ा अलैहि ए रजा असलसम, उस वक्त वो तकलीफ़ ख़त्म हो गई और आपको सुकून और राहत मिल गई। लेकिन जहर बहरहाल जिस्म के अंदर पोदन जा चुका था और इस वक्त तो अल्हम्दुलिल्लाह सुकून मिल गया। लिखते हैं सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, यही आपके वफ़ात के वक्त इसका असर ज़ाहिर हुआ। सैयदना अबू सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वफ़ात के वक्त वो कान सबब मौत ही, यही जो जहर आपके जिस्म के दाखिल हुआ था आपकी वफ़ात के वक्त, इस जहर का, इस पॉइजन का असर ज़ाहिर हुआ और इसके बाद आपकी वफ़ात हुई। गोया कि सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात भी शहादत ही की मौत हुई है, हुक्मन शहादत। सांप के डसने से अगर कोई शख्स मर जाए तो वो शहीद कहलाता है, तो उसी सांप के डसने का असर ज़ाहिर हुआ और उसी के अंदर आपकी शहादत हुई। तो इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रा भी तकलीफ़ नहीं पहुँचने दी और ख़ुद तकलीफ़ बर्दाई। तो हमारे फारूक रज़ियल्लाहु ताला फरमाया करते थे कि हिजरत की रात ऐसी बरकत वाली रात है, इतनी अजीम शान रात है, और एक दिन जिसका तذकरा पहले भी आ चुका है, जिस दिन के सिद्दीक़ अकबर खलीफा बनाए गए और लोगों ने ज़कात देने से इनकार किया, सिद्दीक़ अकबर की राय ये थी कि इनसे भी मुकाबला किया जाए। उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला की राय ये थी कि अभी इनका बारे में खामोशी अख्तियार किया जाए, दूसरे फितने बहुत बड़े बड़े खड़े हुए हैं, इनको बाद में देखा जाएगा। तो सैयदना अबू सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वही मशहूर कौल कि ज़माने जाहिलियत में तो बहुत सख्त थे, जब बारुन फिल जाहिलियत थे वो खबारुन फिल इस्लाम, और इस्लाम में आकर इतने नरम हो गए। फिर आपने वो कौल इरशाद फरमाया है कि जो मशहूर है कि अलवाह कत्तम कत्तमवाहु वतम दीन अयुन कसु अनहयुन, वही मुनक़ते हो चुकी है, दीन कामिल हो चुका है और अब दीन में कमी आए और सिद्दीक़ अकबर ज़िंदा रहे, ये नामुमकिन है, लिहाजा ज़रा भी कमी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ये दिन वो दिन था, तो ये दिन और रात इसके मुकाबले में सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला फरमाया करते थे कि मैं अपनी पूरी ज़िंदगी की इबादत देने के तैयार हूँ। इंशाल्लाह फिर इसके बाद तज़किरा किया जाएगा। अल्लाह ताला करोड़ हाँ करोड़ रहमत हुज़ूर पाक पर नाजिल फरमाए, सलात सलाम पेश फरमाए, और सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला को हमारी तरफ से पूरी उम्मत की तरफ से अल्लाह बेहतर से बेहतर जज़ाए ख़ैर अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। सुभानअल्लाह बिहम्दिही, सुभानअल्लाहुम्मा बिहम्दिका, व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.